दोस्तों ट्रेन में इशारे करना, प्यार मोहब्बत करना, लड़ाई झगड़ा, ऐसी कई वीडियो सोशल मीडिया पर आपने देखा होगा। लेकिन आज एक ऐसा वीडियो देखने को मिला है जिसे देखकर आपकी भी हंसी नहीं रुकेगी। अक्सर ट्रेन में साइड लोअर बर्थ पर दो लोग सफर करते हुए दिखते हैं, लेकिन ट्रेन के अंदर इनके अतरंगी अंदाज में सोना लोगों को खूब हंसाया है। दरअसल ट्रेन में बैठे कुछ लोग पहले तो चुपचाप देखते रहे, फिर किसी ने चुपके से इनका वीडियो बना लिया और जब ये क्लिप इंटरनेट पर पहुंची तो देखते ही देखते लोग अपनी हंसी नहीं रोक पाए। सच में ट्रेन में सफर कभी कभी ऐसा मोमेंट दे देता है जो सीधे सोशल मीडिया पर वायरल होते ही हंसी का पात्र बन जाता है। इन भाई लोगों को देखकर आप लोगों का क्या विचार है, कमेंट में लिखकर जरूर बताना।